कोई आसान शौक नहीं। कुत्ते को पालने पर लाखों रुपए खर्च होते हैं और जब उनको किसी खास मकसद के लिए तैयार किया जाए तो और ज़्यादा मेहनत करना पड़ती है। मैं लाहौर से आया हूँ, जौहर टाउन से। तो मैं ये अल्हम्दुलिल्लाह तीसरा साल है मेरा लगातार, मैं हर साल आता हूँ इधर, सिर्फ ये स्पेशल दौड़ देखने लाहौर। नहीं, सिर्फ देखने का ही शौक़ है। ये बेसिकली ये बहुत मेहनत का काम है। इसके लिए स्पेशलाइज्ड आपको सर्वेंट्स रखने पड़ते हैं, कुत्तों की बहुत केयर करनी पड़ती है, इनकी मेडिकेशन, इसके बहुत वेटनरी डॉक्टर्स के साथ आपको लिंक करना पड़ता है। लेकिन ऐसा शौक़ नहीं है, इसमें मेहनत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। तो मैं सिर्फ मुझे ये शौक़ है कि मैं हर साल यहाँ देखने आता हूँ स्पेशल लाहौर से। मैं चक जुमरा से आया हूँ रेस देने के लिए। बेसिकली इसको ऑर्गेनाइज़ करवाते हैं रेस को, ठीक है। और ये तकरीबन 2006 से ऑर्गेनाइज़ हो रही है और मैं 2006 से ही इसको स्कूल लेवल से ही देख रहा हूँ। शुरू से, जब से ये पहले दिन से शुरू हुई है रेस, उस टाइम से देख रहा हूँ, बचपन से। चक झुमरा में ऑल पाकिस्तान डॉग रेस का एहतमाम किया गया, जिसमें मुल्क भर से मुल्की और गैर मुल्की कुत्तों ने हिस्सा लिया। ये पूरे पाकिस्तान से शिकारी हज़रात जो अपना ये हिस्सा लेते हैं। ये अपना चूड़ी जो है, ये ट्रैक डर्बी है, ये बड़ी एक स्टैंडर्ड की डर्बी है हमारे इधर पाकिस्तान में। तो यहाँ मुख्तलिफ अजला से, पाकिस्तान से, आज़ाद कश्मीर से, पिंडी से, गुजरांवाला से, यानी तकरीबन पूरे पाकिस्तान से ये शिकारी हज़रात हिस्सा लेते हैं। और ये पहले 3 दिन की ये डर्बी होती है। जो इम्पोर्टेड ग्रे होंडा ना, उसका टाइम जो होता है ना, बॉक्सेस से लेकर फिनिश लाइन तक, वो सबसे अच्छा जो ग्रे होंड माना जाता है ना, यानी कि टाइम के लिहाज से 13 सेकंड 50 पॉइंट होता है उसका। अगर कोई ग्रे होंड 13 सेकंड 50 पॉइंट करे ना, तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान में से कोई ग्रे होंड नहीं पकड़ता, यानी कि फास्टेस्ट टाइम ये होता है। और कंट्रीब्यूट ग्रे होंड जो होता है ना, उसका कम से कम 14 को ब्रेक कर लेना, यानी कि 1395 हो जाए, 1390 हो जाए, तो उसे भी कोई कंट्रीब्यूट कुत्ता नहीं पकड़ता। 3 रोज़ा डॉग रेस टूर्नामेंट में पहले और दूसरे नंबर पर आने वाले कुत्तों के मालिकान को नकद इनाम और ट्रॉफी दी गई। कुत्तों की रेस देखने के लिए बड़ी तादाद में शायकीन चक झुमरा पहुंचे।